नमस्कार, मैं हूं मनीषा सिन्हा और आप देख रहे हैं आवाज। अब खबरें विस्तार से। सरगुजा रेंज आईजी रामगोपाल गर्ग एवं जिले के एसपी भावना गुप्ता के निर्देश पर पुलिस लाइन ग्राउंड में बलवा ड्रिल मॉक ड्रिल कराया गया। उपद्रव करने वाले प्रदर्शनकारियों सहित अन्य गतिविधियों में किस प्रकार पुलिस मोर्चा संभाल सके और इस दौरान कैसे उपद्रव करने वालों पर नकेल कस सके, जिसको लेकर आज पुलिस लाइन ग्राउंड में बलवा ड्रिल मॉक ड्रिल कराया गया। सरगुजा रेंज आईजी रामगोपाल गर्ग एवं जिले के एसपी भावना गुप्ता के निर्देश पर पुलिस लाइन ग्राउंड बलवा ड्रिल मॉक ड्रिल किया गया। उपद्रव करने वाले प्रदर्शनकारियों सहित अन्य गतिविधियों में किस प्रकार पुलिस मोर्चा संभाल सके और इस दौरान कैसे उपद्रव करने वालों पर नकेल कस सके, जिसको लेकर आज पुलिस लाइन ग्राउंड में बलवा ड्रिल मॉक ड्रिल कराया गया। बलवा ड्रिल मॉक ड्रिल में पुलिस के आला अधिकारियों सहित पुलिस कर्मचारियों एवं प्रशासनिक अधिकारियों के साथ मॉक ड्रिल किया गया। जिले के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विवेक शुक्ला ने बताया कि मॉक ड्रिल के दौरान बताया गया कि ऐसी कानून व्यवस्था की स्थिति निर्मित होती है जिससे हिंसा होने के 5 नजर आते हैं, तो इस दौरान किस प्रकार पुलिस को हिंसा से निपटना है, जिसको लेकर बलवा ड्रिल मॉक ड्रिल कराया गया। इस दौरान पुलिस के द्वारा आंसू गैस, लाठी और हथियार का कैसे प्रयोग इन परिस्थितियों में किया जाता है, जिसकी जानकारियां दी गई है, जिसकी प्रस्तुति दिल के माध्यम से की गई है, जिससे पुलिस के जवानों को इन सारी बातों की जानकारी रहे और कभी भी ऐसी प्रस्तुति सामने आती है तो दक्ष रूप से उसका सामना कर सके। सरगुजा जिले में आज आदरणीय पुलिस महानिरीक्षक महोदय और पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशानुसार एक रूटीन प्रक्रिया के तहत जो है बलवा ड्रिल का मॉक ड्रिल किया जा रहा है, जिसमें कि हमारे जो पुलिस कर्मचारी अधिकारी हैं, जो अगर ऐसी कानून व्यवस्था की स्थिति निर्मित होती है जिसमें कि हिंसा होने के चांस है, तो उसमें कैसे हमको उसको निपटना है, उसको लेकर ये बलवा ड्रिल का आज ये मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया है, जिसमें कि अश्रु गैस, केन, लाठी, हथियार ये सब का कैसे प्रयोग होता है उसको बताया गया है और एक ड्रिल के माध्यम से उसकी प्रस्तुति आज की गई है, ताकि हमारे जवानों को ये चीज़ें समझ में रहें और कभी भी ऐसी परिस्थिति उत्पन्न होती है तो उसको व्यावसायिक या दक्ष रूप में इसको कर पाएँ। सरगुजा जिले सहित अंबिकापुर शहर में सुरक्षा व्यवस्था को दृष्टिगत रखते हुए जिला प्रशासन एवं सरगुजा पुलिस के द्वारा सड़कों पर उतरकर शांति व्यवस्था बनाए रखने निरीक्षण किया गया। व्यवस्थाओं का जायजा लेने खुद जिले के एसपी भावना गुप्ता सड़कों पर उतरकर आने जाने वाले राहगीरों की जांच कर निर्धारित समय से अधिक देर तक दुकान खोलने वालों को सख्त हिदायत देते हुए निर्देशित किया गया है। ग्रामीण क्षेत्रों सहित शहरी क्षेत्रों में रात्रि भ्रमण कर जिला प्रशासन एवं सरगुजा पुलिस के द्वारा सुरक्षा व्यवस्थाओं का जायजा लिया गया। जिला प्रशासन के अधिकारियों सहित पुलिस प्रशासन के आला अधिकारियों सहित काफी संख्या में पुलिस बल के द्वारा रात्रि गश्त कर जायजा लिया गया। देर रात अनावश्यक रास्तों में घूमते पाए जाने वाले संदिग्धों के वाहनों की जाँच की गई। वहीं पुलिस प्रशासन के द्वारा जिले वासियों सहित शहर में शांति व्यवस्था बनाए रखने सरगुजा पुलिस ने अपील की है। इस दौरान जिले की एसपी भावना गुप्ता ने बताया कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर किसी भी प्रकार की अफवाह पर ध्यान ना दे और ना उन बातों में आकर उसे अन्य जगहों पर फॉरवर्ड करे। इस दौरान अगर कहीं पर भी भ्रांति फैलाने वाली कोई बातें सामने आती है तो प्रशासन को अग्रिम कार्रवाई हेतु सूचित करें, जिसको लेकर जिला प्रशासन एवं पुलिस प्रशासन के द्वारा हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है, जिसका नंबर 6266886061। इस नंबर पर संदिग्ध मोबाइल के साथ धरती फैलाने वाली कोई भी खबर सुनाई या दिखाई देती है तो सूचित कर सकते हैं। सूचना देने वाले का नाम और पता गोपनीय रखा जाएगा। जी, ये पूरी सारी चीज़ों के मद्देनज़र एक विशेष पुलिस अरेंजमेंट लगाया गया है, जिसके तहत लगभग 100 पुलिसकर्मी फिक्स पिकेटिंग और पेट्रोलिंग की स्पेशल व्यवस्था लगाई गई है, जो 24 घंटे दिन रात सभी इलाकों में गश्त कर रहे हैं। लोगों से क्या कहना चाहेंगे? लोगों से अपील है कि
प्रशासन और शासन का साथ दें और शांति व्यवस्था बनाए रखें और किसी प्रकार किसी भी भ्रम में आने की आवश्यकता नहीं है और ना ही ऐसे किसी सोशल मीडिया या किसी भी अफवाह को आगे फॉरवर्ड करें या उसको जो है उस पर कोई उग्र टिप्पणी करें। और ऐसी कोई भी अगर शिकायत आती है तत्काल जो है जो हेल्पलाइन नंबर है उससे संपर्क करते हुए एक जिम्मेदार नागरिक की भूमिका निभाते हुए उसको रिपोर्ट करें। वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। विनायक नेत्रालय 19 वर्षों से एडवांस मोतियाबिंद ऑपरेशन हेतु अंचल का सर्वश्रेष्ठ चिकित्सालय, कुशल एवं समर्पित नेत्र सर्जन के साथ नवीनतम तकनीक, वर्ल्ड क्लास कैटरेक्ट ट्रीटमेंट, विश्व की सर्वश्रेष्ठ फेको मशीन से बिना इंजेक्शन, बिना टाँके, बिना पट्टी बांधे मात्र 10 मिनट में ऑपरेशन व 2 घंटे में छुट्टी, विश्व स्तरीय आधुनिक मशीनों से सुसज्जित रेटिना डिपार्टमेंट, पूर्णकालिक रेटिना सर्जन द्वारा आंखों के पर्दे की संपूर्ण जांच एवं इलाज, नवजात शिशुओं में आंखों के तिरछेपन का संपूर्ण जांच व इलाज। हमारा पता विनायक नेत्रालय, अग्रसेन चौक के पास, लिंक रोड, बिलासपुर, छत्तीसगढ़। क्या आप संतान सुख से वंचित हैं? माँ बनना संभव, बंद ट्यूब्स में भी, अधिक उम्र में भी, बार बार गर्भपात के बाद भी, नसबंदी के बाद भी। माँ बनना संभव, पुरुष के वीर्य में शुक्राणुओं की मात्रा कम अथवा नील होने पर भी, अथवा अंडों का ना बनना या समय पर ना फूटने पर भी, पीसीओडी बीमारी होने पर भी। माँ बनना संभव, बच्चेदानी में गांठ होने पर भी, 2-3 IUI कराने पर भी सफलता ना मिलने पर भी, सभी जांच रिपोर्ट सामान्य होने पर भी संतान का ना होना। स्त्री रोगों एवं प्रसूति से संबंधित समस्त बीमारियों की जांच एवं इलाज के लिए हमें संपर्क कीजिए 8085758585 पर तुरंत कॉल करें। हम आपके परिवार को पूरा करते हैं। माखीजा टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर एंड प्रसूति गृह, लाइफ बिगिंस हियर, अग्रसेन चौक के पास, टेलीफोन एक्सचेंज रोड, बिलासपुर, छत्तीसगढ़। सरगुजा संभाग में सबसे सस्ते दर पर चिकित्सा की सेवा उपलब्ध है सरदार रंजीत सिंह मेमोरियल हॉस्पिटल में, जिला अस्पताल के पास, मणिपुर स्कूल के सामने, अंबिकापुर। अब हमारे हॉस्पिटल में आयुष्मान कार्ड के द्वारा भर्ती एवं ऑपरेशन की सुविधा भी प्रारंभ हो चुकी है। न्यूनतम दर उच्चतम सेवा ही हमारा एकमात्र लक्ष्य है। हमारे यहाँ इमरजेंसी एवं भर्ती सुविधाएं प्रतिदिन उपलब्ध रहती हैं। साथ ही साथ यहाँ पर समस्त प्रकार के विशेषज्ञ चिकित्सक डॉक्टर्स प्रतिदिन उपलब्ध रहते हैं। यहाँ पर आप पाएंगे मेडिसिन विभाग, डायबिटीज, थायराइड, मोटापा एवं हार्मोन विशेषज्ञ, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ, संक्रिया, सर्जरी तथा अस्थि रोग विशेषज्ञ, शिशु एवं बाल हृदय रोग विशेषज्ञ, नाक कान गला रोग विशेषज्ञ, नेत्र रोग, चर्म रोग तथा डाइटिशियन, आहार विशेषज्ञ। साफ सुथरे वातावरण के साथ आप हमारे यहाँ अन्य सुविधाओं में पाएंगे ICU, OT, जनरल वार्ड, प्राइवेट वार्ड एवं पैथोलैब, जहां पे खून पेशाब की जांच, 3D 4D सोनोग्राफी, एक्सरे, सिटी स्कैन एवं डायबिटिक फुट अर्थात पैरों की अल्सर की जांच कुशलता पूर्वक की जाती है। साथ ही साथ MRI एवं सिटी स्कैन हेतु निशुल्क एम्बुलेंस सुविधा भी उपलब्ध है। 24 घंटे इमरजेंसी एवं भर्ती सुविधा हम आपको प्रदान करते हैं न्यूनतम दर पर उच्चतम सेवा के साथ। तो हमारा पता नोट कर लीजिए, सरदार रंजीत सिंह मेमोरियल हॉस्पिटल, SRS हॉस्पिटल, डायरेक्टर श्री हर्षप्रीत सिंह टुटेजा, MD मेडिसिन, जिला अस्पताल रोड, मणिपुर स्कूल के सामने, अंबिकापुर। हमारा मोबाइल नंबर है 9617605000। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। 3 सूत्रीय मांगों को लेकर छत्तीसगढ़ नगरीय निकाय प्लेसमेंट कर्मचारी महासंघ के द्वारा धरना प्रदर्शन प्रारंभ कर दिया गया है। प्रदेश सरकार का ध्यान अपनी ओर आकर्षण करने को लेकर और मांगों को पूरा करने का आह्वान कर प्लेसमेंट कर्मचारी महासंघ के द्वारा 3 दिवसीय धरना प्रदर्शन अंबिकापुर में किया जा रहा है। इनकी मांग है कि समस्त नगरीय निकाय में काम करने वाले प्लेसमेंट कर्मचारियों का ठेका प्रथा समाप्त होना चाहिए। साथ ही जितने भी कर्मचारी काम कर रहे हैं उन्हें निकाय में शामिल करना चाहिए। वहीं प्लेसमेंट कर्मचारियों की मांग का समर्थन करने निगम के भाजपा पार्षद सहित भाजपा नेता इनके धरना स्थल पहुंचे। इनकी मांगों को जायज बताकर इनका समर्थन किया।
देखिए, आज हम सब लोग भारतीय जनता पार्टी जिला अध्यक्ष के नेतृत्व में और सभी पार्षदगण ये हमारे जो प्लेसमेंट कर्मचारी नगर निगम है उनकी जो 3 सूत्री मांगे हैं उनके समर्थन में आज आए हुए थे। और इनकी सरकार जो बनी थी उसी समय इन्होंने घोषणा पत्र में कहा था कि हम 10 दिन के अंदर आपकी जितनी मांगे हैं उसको पूरा करेंगे, जो प्लेसमेंट कर्मचारी हैं उनको भी रेगुलर करेंगे। लेकिन आज तक 4.5 साल हो गए, इन पे ऊपर कोई सुनवाई नहीं हो रही है। अब इनकी जो मांग है हम उनके समर्थन में आज आए हुए थे कि पूर्व में भी जैसा इनके साथ जो आज अन्याय हो रहा है, प्लेसमेंट कर्मचारी क्या है कि अपना जो प्लेसमेंट का जो रेट है वो नगर निगम से पेमेंट लेके इनको औने पौने अपने हिसाब से वो पेमेंट करता है, शोषण करता है। तो इसको ऐसा शोषण ना हो, और जो इन्होंने कहा था कि हम इसको रेगुलर करेंगे उस अनुरूप में भारतीय जनता पार्टी इनके समर्थन में आज खड़ी है कि अब भूपेश बघेल कांग्रेस सरकार जो घोषणा पत्र जारी करी थी उसके अनुरूप में इनको पूरा के पूरा इनकी मांगों को पूरा करे और इनको न्याय दिलाए। कितना प्रभाव पड़ रहा है अभी हड़ताल पर बैठे होने के? नहीं, निश्चित रूप से बहुत प्रभाव पड़ रहा है। जो कर्मचारी हैं, जितने प्लेसमेंट कर्मचारी के ही भरोसे तो हैं, प्लेसमेंट के ही तो सारे मैक्सिमम कर्मचारी हैं। रेगुलर कर्मचारी तो ऑफिसों में हैं और बाकी जगह बाकी जो फील्ड में जो काम करने वाले हैं और वसूली के काम करने वाले हैं, सब मैक्सिमम लोग प्लेसमेंट कर्मचारी में। तो सारे काम लगभग 80% काम ठप पड़ गए हैं, जिससे नगर निगम को भी नुकसान हो रहा है। सोशल मीडिया में इन दिनों एक डांस वीडियो बड़े तेजी से वायरल हो रहा है, जो चर्चा का विषय बना हुआ है, जिसमें कुछ शिक्षक डांस करते हुए नजर आ रहे हैं। यह वायरल वीडियो स्वामी आत्मानंद स्कूल में पदस्थ शिक्षकों का बताया जा रहा है, जिसको संज्ञान में लेते हुए जिला शिक्षा अधिकारी ने शिक्षकों को सो कॉज नोटिस जारी किया है। साथ ही जांच कराने के बाद कार्यवाही कराने की बात कही है। आपको बता दें कि हो रहे वायरल वीडियो की पुष्टि नहीं करते हैं। सूरजपुर जिले में कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय की 17 छात्राएं कोरोना पॉजिटिव पाई गई हैं। सर्दी खांसी जुकाम की शिकायत होने पर कुछ छात्राओं को जिला चिकित्सालय उपचार के लिए लाया गया था, जहां 8 छात्राएं कोरोना पॉजिटिव पाई गई। सूरजपुर जिले के कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय की 17 छात्राएं कोरोना पॉजिटिव पाई गई हैं। सर्दी खांसी जुकाम की शिकायत होने पर कुछ छात्राओं को जिला चिकित्सालय उपचार के लिए लाया गया था, जहां 8 छात्राएं कोरोना पॉजिटिव पाई गई। इसके बाद एक मेडिकल टीम कस्तूरबा आवासीय विद्यालय भेजी गई। टीम ने सभी छात्राओं की जांच की तो उसमें 9 और छात्राएं पॉजिटिव आई। सभी छात्राओं को अलग भवन में आइसोलेशन में रखा गया है। जिले में अब कोरोना के 33 सक्रिय मामले आए हैं। डॉक्टर अजय मरकाम ने बताया कि सर्दी जुकाम व बुखार के लक्षण होने पर कस्तूरबा आवासीय विद्यालय की छात्राएं जिला चिकित्सालय में उपचार के लिए पहुंची थी, जहां उनका कोरोना जांच किया गया, जिसमें 8 छात्राएं पॉजिटिव पाई गई हैं और एक मेडिकल टीम तत्काल विद्यालय भेजी गई। टीम ने सभी छात्राओं की जांच की, जिसमें 9 और छात्राएं पॉजिटिव पाई गई। सभी का उपचार चल रहा है। हॉस्पिटल में ही इन्हें आइसोलेशन में अलग रखा गया है। कल कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में 17 बच्चे पॉजिटिव आए हैं। वार्डन मैडम कल कुछ बच्चों को सर्दी जुकाम की शिकायत थी, उसकी वजह से जिला चिकित्सालय सूरजपुर में उन बच्चों को लेके आए थे। 10 बच्चों को लेके आए थे। जब चूंकि राज्य सरकार का निर्देश है कि सभी बच्चे जिनको सर्दी जुकाम है या बड़े से बड़े वयस्क चाहे बच्चे सर्दी जुकाम से ग्रसित हैं या सांस तेज चल रही है, तो उनका कोविड टेस्टिंग कराना है। तो उसी लिए हमने सभी बच्चों का कोविड टेस्टिंग कराया था। 10 में से 8 बच्चे कोविड पॉजिटिव आए थे। जैसे हमें पता चला कि 8 बच्चे पॉजिटिव आए हैं, कलेक्टर मैडम के निर्देश के अनुसार हमने फिर उस हॉस्टल में कैंप लगाया। उस कैंप में फर्दर कुछ बच्चों को 20 बच्चे के आसपास को सर्दी जुकाम था, उनमें 9 बच्चे दोबारा पॉजिटिव आ गए हैं, कोविड के लिए फिर पॉजिटिव आए। इस तरह से टोटल 17 बच्चे पॉजिटिव आए। अभी वो कहाँ है? अभी सारे बच्चे वही कस्तूरबा आवासीय विद्यालय में ही हैं। उनको सेपरेट एक अलग रूम है, सभी बच्चों को अलग सेपरेट रखा गया है। सभी स्टेबल है। आज सुबह के स्टेटस में भी सबकी तबीयत ठीक है। हाँ, पूरे हमारे सूरजपुर जिले में 33 एक्टिव लगे हैं। जो बच्चे 12 साल से ऊपर हैं उनको वैक्सीन लगे हैं। उनमें कई ऐसे बच्चे हैं जो 12 साल पूरे नहीं हुए हैं, या जब उनका वैक्सीनेशन हो रहा था उस समय 12 साल। वक्त हो चला है एक और छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद। आपके अपने शहर अंबिकापुर में आपकी अपनी शैक्षणिक संस्था संत हरकेवल विद्यापीठ सीनियर सेकेंडरी स्कूल की नवीनतम पहल हैप्पी हार्ट प्ले स्कूल, जहां पर आप पाएंगे क्लास नर्सरी से क्लास 12 तक की कक्षाएं विभिन्न विषयों के साथ संचालित की जा रही हैं, जिसमें आपको मिलेंगी कॉमर्स, मैथ्स, बायोलॉजी, कंप्यूटर एवं एग्रीकल्चर विषय। CBSE एफिलेटेड इंग्लिश मीडियम स्कूल संत हरकेवल विद्यापीठ अंबिकापुर, जहां पे आप पाएंगे ऑडियो वीडियो हॉल, खेलने के लिए बड़ा सा साफ सुथरा मैदान, शैक्षणिक गतिविधियों के द्वारा छात्रों का सर्वांगीण विकास, बस फैसिलिटी भी अवेलेबल है। सभी छात्रों पर विशेष ध्यान दिया जाता है।
प्रशिक्षित अनुभवी शिक्षकों के द्वारा अध्यापन कार्य किया जाना, गुणात्मक शिक्षा देना ही हमारा उद्देश्य। बेहतर अनुशासन, स्मार्ट क्लास की सुविधा के साथ साथ सीसीटीवी कैमरा द्वारा निगरानी भी की जाती है। आपके बच्चों के लिए सुरक्षित परिसर, छात्रों के सर्वांगीण विकास हेतु आप हमारे यहाँ पाएंगे अत्याधुनिक कंप्यूटर लैब, प्रयोगशाला एवं पुस्तकालय भी उपलब्ध है। आपका अपना संत हरकेवल विद्यापीठ सीनियर सेकेंडरी स्कूल, पीजी कॉलेज के सामने, नमना कला, अंबिकापुर। एडमिशन ओपन। संपर्क करें हमारा मोबाइल नंबर 9425585730। यूनिक कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल, चांदनी चौक, खैरबार रोड, अंबिकापुर में सत्र 2023-24 के लिए प्रवेश प्रारंभ। सीबीएसई बोर्ड दिल्ली से मान्यता प्राप्त इंग्लिश मीडियम को एजुकेशन स्कूल, जहां पे कक्षा नर्सरी से 12वीं तक साइंस, कॉमर्स एवं एग्रीकल्चर के पाठ्यक्रम संचालित किए जाते हैं। विद्यालय परिसर में ही सुरक्षित एवं व्यवस्थित हॉस्टल एवं बोर्डिंग सुविधा छात्र छात्राओं के लिए अलग अलग व्यवस्था के साथ उपलब्ध है। हमारे विद्यालय की विशेषताओं में आप पाएंगे बच्चों के संपूर्ण विकास एवं उज्जवल भविष्य के लिए सदैव तत्पर, अनुभवी एवं योग्य प्रशिक्षित शिक्षकों द्वारा बेहतर शिक्षा की व्यवस्था प्रदान की जाती है। बच्चों के लिए 25% सीटें आरटीआई एवं निःशुल्क प्रवेश के लिए उपलब्ध है। छोटे बच्चों के लिए प्ले हाउस एवं नर्सरी, खेल खेल में शिक्षा की समुचित व्यवस्था भी उपलब्ध है। विशाल खेल का मैदान, शांत एवं मनोरम वातावरण भी प्रदान किया जाता है। बच्चों की सोशल एक्टिविटी पर विशेष ध्यान देना, प्रयोगशाला, पुस्तकालय की समुचित व्यवस्था एवं कंप्यूटर क्लासेस सुविधा उपलब्ध की जाती है। बस सुविधा भी उपलब्ध है। सीसीटीवी की निगरानी में सुरक्षित परिसर। तो रजिस्ट्रेशन के लिए आज ही संपर्क करें यूनिक कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल, चांदनी चौक, खैरबार रोड, अंबिकापुर। संपर्क करें हमारा मोबाइल नंबर 7869252002। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। सीतापुर क्षेत्र में बाइक दुर्घटनाओं का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन यहां पर 2-4 घटनाएं देखने को मिल ही रही है। ताजा मामला बमलाया ग्राम का है, जहां टिकेश्वर सिंह, अनिल सिंह और सोनतराय निवासी अविनेश यादव मोटरसाइकिल से शादी देखने राजापुर की तरफ जा रहे थे। सीतापुर क्षेत्र में बाइक दुर्घटनाओं का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन यहां पर 2-4 घटनाएं देखने को मिल रही है। ताजा मामला बमलाया ग्राम का है, जहां टिकेश्वर सिंह, अनिल सिंह और सोनतराय निवासी अविनेश यादव मोटरसाइकिल से शादी देखने राजापुर की तरफ जा रहे थे, जहां खड़गवा के पास तेज गति से आ रही अनियंत्रित कार से इनकी वाहन सट गई और इनका नियंत्रण बाइक पर नहीं रहा, जिससे वह गिर गए। बाइक से गिरने की वजह से टिकेश्वर सिंह के चेहरे और पैर में हल्के चोट लगी है और अनिल बुरी तरह से घायल है। उसका एक पैर काफी गंभीर रूप से चोटिल हो गया है। उसकी गंभीर स्थिति को देखते हुए 108 के माध्यम से अंबिकापुर बेहतर इलाज के लिए रेफर करा दिया गया है। जैसे ही इस दुर्घटना की जानकारी सीतापुर के 108 को मिली, तत्काल पहुंचकर घायलों का तत्काल सीतापुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र इलाज के लिए उनके द्वारा लाया गया। अभी पता चला कि अनिल का एक्सीडेंट हुआ है हर्रा टिकरा में। अच्छा। फोन के माध्यम से पता चला हम लोगों को। अच्छा। फिर हम लोग वहाँ से आए हैं देखने के लिए। अंबिकापुर लेके जा रहे हैं अभी तो 3 जने थे कि 2 जने थे, नहीं मतलब पता है। अनिल सिंह कहाँ का है? बमलाया। अच्छा। हर्रा टिकरा। 1 घंटा पहले लगभग। हाँ, ये आपका हर्रा टिकरा से फ़ोन आया था। हर्रा टिकरा में एक्सीडेंट हुआ है करके कोई कार ठोकर मार के चला गया था, तो वहाँ से इनको फिर हम लोग के पास फ़ोन आया 108 में। हम लोग यहाँ से गए, रिसीव किए इनको, फिर लेके आए, वही ट्रीटमेंट करते हैं। क्या स्थिति है इनकी? इनका जो पैर का कटोरी होता है घुटने का, वो पूरी तरह से रप्चर हो गया है और इनका जो हड्डी होता है नीचे का पैर का, वो भी पूरी तरह से टूट गया है। अच्छा, तो अभी रेफर हो गया है क्या सीतापुर से? सीतापुर से अंबिकापुर रेफर कर दिए हम लोग। इसको भी मेडिकल कॉलेज अंबिकापुर के लेके जा रहे हैं। किस चीज़ से लेके जा रहे हैं? संजीवनी 108 से। अपना परिचय बता दीजिएगा। आशीष गुप्ता, संजीवनी 108 का EMT हूँ मैं, इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन। ये हर्रा टिकरा और खड़गांव के बीच में हुआ। ये 9:30 बजे बमलाया से भैंसा खा जा रहे थे, शादी था।
वो कार वाला आ रहा था ना, तो थोड़ा सा टच हुआ हम लोग का बाइक का हैंडल, रुकने ही नहीं हुआ। वहाँ स्टीयरिंग है ना, जो पुल बना है। सरगुजा जिले के उदयपुर थाना अंतर्गत एक पिता ने अपनी 10 घंटे पूर्व जन्मी पुत्री को मारकर मौत के घाट उतार दिया है। इधर पुलिस ने आरोपी पिता को गिरफ्तार कर लिया है और हत्या के मामले में जेल भेज दिया है। सरगुजा जिले के उदयपुर थाना अंतर्गत एक पिता ने अपनी 10 घंटे पूर्व जन्मी पुत्री को मारकर मौत के घाट उतार दिया है। इधर पुलिस ने आरोपी पिता को गिरफ्तार कर लिया है और हत्या के मामले में जेल भेज दिया है। दरअसल उदयपुर के ग्राम झिरमिटी धौरापारा के अश्वंत पुरी के घर चौथी संतान के रूप में एक सुंदरी नवजात कन्या ने जन्म लिया था। इसी बीच सोमवार रात को 10 से 11 बजे निर्दयी कलयुगी पिता ने अपने 10 घंटे के नवजात कन्या को प्लास्टिक झोले में बांधकर घर के बगल में स्थित मिट्टी के खुले कुएं में फेंककर घर में सोने चला गया। मंगलवार को सवेरे गांव में कुछ लोग कुएं के पास पानी लेने गए तो नवजात का शव दिखा और इसके बारे में बात करने लगे। तब अश्वंतपुरी ने नवजात को कुएं से निकालकर बगल में गड्ढा खोदकर गाड़ दिया, जिसके बाद ग्रामीणों ने घटना की सूचना उदयपुर पुलिस को दी। पूरे मामले में पुलिस ने जब जांच प्रारंभ किया तो चौंकाने वाली बात सामने आ गई, जहां पिता ने अपनी पुत्री की हत्या करना स्वीकार कर लिया। पूछताछ में उसने बताया कि वो पुत्र की लालसा रखता था, लेकिन पुत्री होने की वजह से उसने उसकी हत्या कर दी। फिलहाल खबरों में बस इतना ही। शहर से जुड़े खबरों के लिए देखते रहिए आवाज। स्वच्छ एवं शांत वातावरण में स्थित होटल त्रिनेत्र एवं फैमिली रेस्टोरेंट नया बस स्टैंड में शुभारंभ हो चुका है, जहां आपके लिए ठहरने और रुकने की उत्तम व्यवस्था, साथ ही साथ सर्व सुविधा युक्त एसी एवं नॉन एसी कमरे उपलब्ध हैं। फैमिली के रुकने के लिए भी अति उत्तम व्यवस्था। आप यहां पाएंगे फ्री कॉम्प्लीमेंट्री ब्रेकफास्ट, फ्री कार पार्किंग, हाउस कीपिंग, ऑन कॉल पावर बैकअप, लॉन्ड्री सर्विस सहित हॉट वाटर सप्लाई। हमारे फैमिली रेस्टोरेंट में आप पाएंगे शुद्ध शाकाहारी लजीज व्यंजनों की पूरी वैरायटी। नॉनवेज पसंद करने वालों के लिए भोजन ऑर्डर पर बाहर से मंगा के उपलब्ध कराया जाता है। हम अपने ग्राहकों को रेलवे स्टेशन से पिक एंड ड्रॉप करने की भी सुविधा उपलब्ध कराते हैं। शादी विवाह, सालगिरह, किटी पार्टी, जन्मदिन, बिजनेस मीटिंग्स, सेमिनार एवं ट्रेनिंग जैसे सभी आयोजनों के लिए विशेष व्यवस्था भी उपलब्ध है। पार्टी हेतु भव्य किचन, पानी एवं हॉल की पूरी व्यवस्था उपलब्ध है। डोरमेट्री फैसिलिटी के साथ साथ हम बेहतर से बेहतर सेवा देने के लिए सदैव आपकी सेवा में प्रयासरत हैं। तो कृपया सेवा का एक मौका अवश्य दें। हमारा पता होटल त्रिनेत्र नया बस स्टैंड के पास अंबिकापुर। हमारा मोबाइल नंबर 07774299232। आप अपना रूम फोन कॉल के द्वारा भी बुक कर सकते हैं। श्री महावीर हॉस्पिटल अंबिकापुर अब अत्याधुनिक मशीनों एवं नई सुविधाओं के साथ साफ सुथरे वातावरण में संचालित हो रहा है। अपने नवीनतम स्थान साईं मंदिर के सामने, बनारस रोड, गांधीनगर, अंबिकापुर में। विश्वसनीय एवं कुशल डॉक्टर्स की उपस्थिति प्रतिदिन आप पाएंगे। जनरल एवं लेप्रोस्कोपिक सर्जन डॉक्टर सुधांशु किरण, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुषमा रवि, हड्डी एवं ट्रॉमा विशेषज्ञ डॉक्टर अनुरंजन दुबे, मेडिसिन, शुगर एवं हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रतीक खरे, साथ ही साथ बाल एवं शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर संदीप गुप्ता अपनी सेवाएं देंगे। 10 बेड की अत्याधुनिक उपकरणों के साथ साथ विश्व स्तरीय आईसीयू की सुविधा। यहाँ पर चेन्नई से सिपाका से प्रमाणित डॉक्टर एवं नर्सेस की टीम सदैव ही आपकी सेवा के लिए प्रतिबद्ध है। सभी प्रकार के गंभीर मरीजों के लिए विशेष देखभाल के साथ साथ अनुभवी एवं कुशल डॉक्टर्स की टीम सदैव उपलब्ध है। 7 बेड वाले NICU सुविधा के साथ साथ नवजात शिशुओं की देखभाल की जाती है, जहां पर अत्याधुनिक उपकरण, वेंटिलेटर, बबल CPAP, HFNC मशीन, सिरिंज पंप, मॉनिटर इत्यादि भी उपलब्ध हैं। सभी आधुनिक उपकरणों से युक्त 3 ऑपरेशन थिएटर, जिसमें कुशल डॉक्टर्स के द्वारा लेप्रोस्कोपिक, दूरबीन विधि की ऑपरेशन, ऑर्थोपेंडिक्स, हड्डी फ्रैक्चर के ऑपरेशन अथवा सिजेरियन को कुशलता पूर्वक किया जाता है। सभी सुविधाएं आयुष्मान कार्ड पर भी उपलब्ध हैं। आप यहां पाएंगे जनरल वार्ड एवं प्राइवेट वार्ड की सुविधा, गर्भवती महिलाओं के लिए सुसज्जित लेबर वार्ड। किसी भी आपातकाल में हमसे संपर्क करें, जैसे कि एक्सीडेंट, सिर में चोट लगना, हार्ट अटैक, पैरालिसिस, सांप का काटना, जहर खाने वाली केसेस। मरीजों के लिए कैजुअलिटी 24 घंटे 7 दिन उपलब्ध है। श्री महावीर हॉस्पिटल में आप पाएंगे सिटी स्कैन,
एक्सरे, सोनोग्राफी, संपूर्ण पैथोलॉजी की जांच, ईसीजी की सुविधाएं, फार्मेसी एवं एम्बुलेंस की सुविधा भी उपलब्ध है। आपके राशन कार्ड, स्मार्ट कार्ड अथवा आयुष्मान कार्ड से जनरल वार्ड में, आईसीयू, एनआईसीयू में भर्ती एवं इलाज तथा सारे ऑपरेशन की निशुल्क सुविधा उपलब्ध है। तो संपर्क करें श्री महावीर हॉस्पिटल, साईं मंदिर के सामने, बनारस रोड, गांधीनगर, अंबिकापुर। किसी भी आपातकाल में हमसे संपर्क करें। हमारा मोबाइल नंबर 6263080332, अन्य मोबाइल नंबर 9826437783।